हेलो दोस्तों, आज हमारे पास एक क्रॉम्पटन का सीलिंग फैन रिपेयर के लिए आया है। तो उससे पहले भी मैंने आपको बताया था कि सीलिंग फैन क्रॉम्पटन का खरीदने से पहले देख लिया करें। जो मॉडल है इसके अंदर पहले के अंदर एक कॉइल कॉपर की थी और दूसरी सीसी में थी। इसके अंदर दोनों के दोनों सीसी के अंदर है। मैंने अभी खोल के देख लिया, फिर देख सकते हैं, आपको दिखाने की पूरी कोशिश करूंगा। देख सकते हैं ये पूरा सीसी है, यानी चाइना। तो दोस्तों, सीलिंग फैन खरीदने से पहले हमेशा ध्यान रखना है कि कॉपर वाला ही सीलिंग फैन खरीदना है, सीसी वाला हमें सीलिंग फैन बिल्कुल नहीं खरीदना है। क्या होता है दोस्तों, ये एक सीजन चलता है और जब 2-3 महीने बंद करते हैं तो फिर क्या होता है, यहाँ से पाउडर बन जाता है। जहाँ से कनेक्शन लगता है वायर का बाहर निकलने के लिए, वहाँ से ही पाउडर बन जाता है, या तो अंदर से ही पाउडर बनना शुरू हो जाता है दोस्तों। तो सीसी में सीलिंग फैन बिल्कुल ही नहीं खरीदना है, कॉपर के अंदर ही खरीदे। जानकारी अच्छी लगी दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, जितना हो सके उतना वीडियो को शेयर करें दोस्तों।